हे बच्चों, आज हम एक बहुत ही प्यारी और मजेदार कहानी सुनाने जा रहे हैं। क्या आपने कभी तोते और कौवे की कहानी सुनी है? अगर नहीं तो आज सुनिए। ये कहानी दोस्ती, एक दूसरे की मदद करने और साथ में खुश रहने की है। तो चलो शुरू करते हैं। एक समय की बात है, एक हरे भरे जंगल में पोली नाम का एक रंग बिरंगा तोता रहता था। पोली बहुत शरारती था और दिन भर गाने गाता रहता था। उसकी आवाज पूरे जंगल में गूंजती थी। पोली के पेड़ से थोड़ी दूर पर कौ नाम का एक चालाक कौवा रहता था। कौ अपनी समझदारी और तेज दिमाग के लिए जाना जाता था। एक धूप वाली सुबह पोली अपना पसंदीदा गाना गा रहा था। तभी उसने देखा कि कौ परेशान लग रहा है। वो उड़कर उसके पास गया और पूछा, कौ, क्या हुआ? तुम इतने उदास क्यों हो? कौ ने आह भरी और कहा, मैं अपना चमकदार गहना खो बैठा हूँ। वो मेरी सबसे कीमती चीज थी। पोली, जैसा कि वो दयालु तोता था, उसने कौ की मदद करने का फैसला किया। उन्होंने ऊपर नीचे हर जगह ढूंढा। उन्होंने जंगल के दूसरे जानवरों से भी पूछा कि क्या उन्होंने चमकदार चीज देखी है, लेकिन वो कहीं नहीं मिली। जब वो हार मानने वाले थे, तभी पोली को अपनी दादी माँ की एक पुरानी कहावत याद आई, कभी कभी जिस चीज को तुम ढूंढते हो वो तुम्हारी चोंच के नीचे ही होती है। पोली ने सुझाव दिया कि वो कौ के घोंसले के पास दोबारा देख लें, बस एक बार और पता है क्या? पत्तों के ढेर के नीचे उन्हें चमकदार गहना मिल गया। कौ बहुत खुश हुआ। शुक्रिया पोली, मैं तुम्हारे बिना ये नहीं कर पाता, उसने खुशी से अपने पंख फड़फड़ाते हुए कहा। उस दिन से पोली और कौ सबसे अच्छे दोस्त बन गए। वे साथ में गाने गाते, खाना खाते और जरूरत के समय एक दूसरे की मदद करते। उनकी दोस्ती जंगल में चर्चा का विषय बन गई, जिससे दूसरे जानवरों को भी दयालु और मददगार बनने की प्रेरणा मिली। तो बच्चों, पोली तोते और कौ कौवे की कहानी हमें सिखाती है कि सच्चे दोस्त हमेशा एक दूसरे की मदद करते हैं। अपने आसपास के लोगों के प्रति दयालु और मददगार होना जरूरी है। कौन जाने आपको जिंदगी भर का दोस्त मिल जाए। दोस्ती एक अनमोल रत्न है जो हमें जीवन में खुशियां और संतोष देती है। देखने के लिए धन्यवाद और याद रखना, पोली और कौ की तरह बनो, दयालुता फैलाओ और हमेशा अपने दोस्तों के लिए रहो। अगली बार मिलते हैं। बाय बाय। और हाँ, हमेशा याद रखना, सच्ची दोस्ती सबसे बड़ी दौलत है। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। तब तक खुश रहो और दूसरों को भी खुश रखो।